पर सुप्रिया सुले बोलता है. But what are really the outcomes or the results is something which deeply pains me, hence the no confidence motion. I will be coming to the main point, which is Manipur. But there are a few short points I'd like to make before. Whenever I think of this government, the first thought that comes to my mind, the word that comes to my mind is hubris. It is, I'd like to quote the Mahatma Gandhi, it is unwise to be too sure of one's wisdom. Every time this government talks, they're only not talking about the moment. It's the future. Hum to aane wale, aap to khatam hone wale. Opposition to hai nahi. This is a democracy. We should encourage each other. And while this is going on, the only word I can think of for the attitude and the approach, even the ministers, when we are sitting here, say, "Arey, inko to house chala nahi nahi hai, ye nahi karna chahte." Abhi to jumme jumme aaye ho Rajya Sabha se. And then you're going to judge us. Bhul gaye, aap to the nahi tab. Pata nahi kaun se government mein kaam karte the tab. They are judging all members of parliament. We are not officers. We are public servants. Pradhan sevak jaise Pradhan Mantri bolte, hum bhi sevak hi yahan baithe. Usi ke liye to khade hai yahan. So it's the attitude of this government is hubris. There is no other word. And why are we feeling? Jaise nau ratna, inko bada shock hai aisa bolne ka. So nau ratna, nau saal. Because they had this big campaign, all the ministers were sent all over the country to talk about the new 9 points. In 9 years, the achievements, in short I'll say. What is in 9 years the great achievements of this government? Is state governments toppled by the BJP? Is this fair democracy? Guys, mehngai, bahut ho gai mehngai ki maar, ab ki baar, shayad sabko yaad hoga. LPG ki price. कर्नाटक इलेक्शन में दिखा दिया एलपीजी का क्या होता है. फिर इंस्टीट्यूट ब्रोकन. हाउ मेनी इंस्टीट्यूट्स हैव बीन ब्रोकन. जुमले पे जुमला. आई लाइक अमित शाह जी सच बोलते हैं आपकी बात साइड से बहुत कम. ये वो या गडकरी साहब बोले थे कि ये जुमला ये गले की हड्डी हो गया ना, नीचे जा रही है ना बाहर आ रही है. दैट इज द प्रॉब्लम. इंडेक्सेज विच हैव शोन वेयर ग्लोबली इंडिया हैज फॉल. एंटी फेडरल कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का तो बोल बोल के आप थक गए. Indicators of the economy, which I will be coming to in 2 minutes, and law and order, which is alarming in Manipur, Haryana, J&K, and one or two cases of Maharashtra. Sir, 9 years mein, 9 saal mein, 9 sarkare BJP ne girai hai. Arunachal, Uttarakhand, Manipur, Meghalaya, Karnataka, Goa, Madhya Pradesh, Puducherry, and Maharashtra 2 baar. This is it. And what is it? 7 sins of Mahatma Gandhi. मुझे अच्छा लगा जब अमित शाह जी बोल रहे थे सिद्धांत के बारे में. आई द 7 सिंस ऑफ महात्मा गांधी, उसमें का एक है पॉलिटिक्स विदाउट प्रिंसिपल्स. और मुझे याद है जब बीजेपी सरकार में नहीं थी तब कह रही थी पार्टी विद अ डिफरेंस. हाउ आर यू अ पार्टी विद अ डिफरेंस. 9 साल में 9 सरकारें गिनवाई है मैंने. फिर बहुत हो गई महंगाई की मार. आई थिंक प्रोफेसर रॉय जस्ट टच्ड ऑन सम ऑफ इट. ही ओनली स्पोक अबाउट टमाटो. प्याज का क्या है, दाल का क्या है, आटे का क्या है, नमक का क्या है, चावल का क्या है, तेल का क्या है, चाय और दूध. टोटल जब यूपीए की सरकार थी ये सारी थाली 500 रुपए के अंदर बचती थी. आज भाव आप देखेंगे तो 1000 के ऊपर इस सबका हो. दैट इज द फूड इन्फ्लेशन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. बहुत हो गई महंगाई की मार. प्याज के बारे में और दूध का मैं छोटा उदाहरण दूँ. प्याज के बारे में मैंने जब गलत महाराष्ट्र में इतना प्याज था मैं विनती करके थक गई कॉमर्स मिनिस्ट्री को, पीयूष जी गोयल को. मैंने ट्वीट भी किया था, उनका जवाब भी आया था कि आप ये प्याज जो महाराष्ट्र में पड़ा है कोई नहीं ले रहा है उसको प्लीज़ आप एक बाहर भेज दीजिए. बिकॉज ग्लोबली देयर वर लेस अनियंस, देयर वॉज नो प्रोडक्शन, बट इंडिया हैड अ सरप्लस. व्हाई डिड यू डू दिस? दिस इज व्हाई वी हैव नो कॉन्फिडेंस इन दिस गवर्नमेंट. मिल्क आज यहाँ से उपज दिखा रहे थे आप प्रोडक्शन, उसमें दिखा रहे थे मिल्क का बहुत अच्छा प्रोडक्शन या. Why I don't have in this, I don't have the confidence in this government because it's anti-farmer. Yes. Farm laws के बारे में आपने बोला, doubling of income के बारे में बोला, कौन सा income double हुआ? दूध के बारे में इसी सरकार ने एक ordinance, एक paper निकाला था कि we will allow import of milk from abroad. When there is surplus in this country, यहाँ के किसान को भाव नहीं मिल रहा है तो आप बाहर से क्यों दूध ला रहे? प्याज तो नहीं भेज रहे, प्याज जाने के लिए मनाही है, यहाँ किसान मर रहा है, लेकिन बाहर से दूध आप लाएंगे वो अलाउड है. हाउ कैन वी हैव कॉन्फिडेंस इन दिस गवर्नमेंट सर? हाउ कैन वी हैव फेथ इन दिस गवर्नमेंट? इंडियन रैकी, इंडियन, आई एम नॉट यील्डिंग. मोदी जी, मोदी जी,
I will happy to table. Mr. Pawar had written to the minister. I'll be happy to table it. I will 100%. I will table it. I will table it if he is. I will 100% table it. I have no problem because Mr. Pawar had only written to one of your ministers, and that ordinance had that letter had come to Government of Maharashtra. I'd be happy to do it. Prashant Bhushan, ji, there's a tweet I remember where there were issues raised. अच्छे दिन कहते थे आप, अच्छे दिन आएंगे. मैं पूछना चाहती हूँ, health and survey index, India has gone down. Hunger index, down. Human freedom index, down. World happiness index, down. Environment protection index, down. Gender equality, down. Democracy, down. So many, और कितने भी पढ़ा हुआ टेबल कर दूंगी सर. एंटी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, कितने आपको घिनवाऊ जा, आप तो थक गए मेरा भाषण सुन सुन के. अभी मैं संक्षेप में बोलूंगी बिकॉज आई थिंक सौगता बाबू हैज ऑलरेडी स्पोकन दैट पॉइंट, आई वॉन्ट रिपीट इट. सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास. हॉरिफिक डेथ ऑफ 288 पीपल. वंदे भारत की बात करते, अच्छी बात है, मैं उसका स्वागत करती हूँ, लेकिन वंदे भारत के साथ अगर गरीब ट्रेन और रहते, गरीब रथ होते, तो मैं भी इनके साथ बोलती कि अच्छी बात है. और वंदे भारत में कौन सी ट्रेनें रुकती है, मेरे निर्वाचन क्षेत्र में तीन स्टेशन है, दौंड, नीरा, भिगवण, सब ट्रेन वहाँ की बंद कर दी है, नो स्टॉपेजेस. क्या करूँ उस वंदे भारत का, ऐसी जाती है जब से एक सेकंड में. बस देखे जाए, बच्चों को दिखाए कि यूपीए की सरकार जब थी ना, तो यहाँ 10-10 ट्रेनें रुका करती थी. ये जब एनडीए की सरकार आई ना बेटा, ये बहुत अच्छा है, अच्छा है, यह ट्रेन जाती थी, आज रुकती नहीं है. और वंदे भारत गरीब के लिए नहीं है, गरीब रथ गरीब के लिए है. जहाँ दौंड स्टेशन में रुकती थी ट्रेन, वहाँ का किसान पूना जाता था, वहाँ का मेहनत करने वाला बच्चा सीखने के लिए वहाँ जाता था, वहाँ के जो लोग हैं लेबर डिपार्टमेंट, वो वहाँ से उस ट्रेन से जाते थे. आज एक दिन भी नहीं रहते, एक ट्रेन वहाँ नहीं रुकती, हम स्टॉपेज मांग मांग के थक गए. और परसों जो प्रधानमंत्री का प्रोग्राम हुआ था, उसमें बड़ा कार्यक्रम, बड़ा मंडप लगा था, बड़ा चाय कॉफ़ी हुआ था, लेकिन दौंड में ट्रेन नहीं रुक रही, न वंदे भारत रुक रही है. बस प्रोग्राम तो हो गया और एक जुमला हो गया. मैं वंदे भारत के खिलाफ नहीं हूँ, डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन ये है. मैं और बोलना चाहती हूँ सर, सेंट्रल गवर्नमेंट डेट, सेंट्रल गवर्नमेंट का डेट क्या है आज, जिसके बारे में थोड़ा सा प्रोफेसर रॉय बोले, इंक्रीज इन सेंट्रल गवर्नमेंट डेट. इकोनॉमी की बात बोलते हैं, 55.87 लाख करोड़ 2014 में था, विच हैज़ बिकम 155.6 लाख करोड़ इज द डेट ऑफ दिस गवर्नमेंट, 178.5 times सेंट्रल डेट. हाउ आर वी गोइंग टू पे दिस, दिस इज सेंट्रल गवर्नमेंट डेट. देयर इज एक्सटर्नल डेट. External debt in India has gone from $624.7 billion at the end of March 23, from $440, 41% interest. How are you going to pay this? By selling the family silver. फिर पैसा वापस कैसा करेंगे? इसीलिए आपको LIC बेचना पड़ रहा है, IDBI बेचना पड़ रहा है, पता नहीं ONGC भी कल बेच दे, पता नहीं क्या करेगी ये सरकार. This is why we are no confidence in this motion. How is this economy going to work? Cash in circulation, demonetization कर दिया, कोई cash नहीं करेगा. Cash in circulation today has increased, it was 12 point. फिर ये कह देंगे economy का size बढ़ गया, but percentage of the money is the same. How are you saying cash in circulation was 12.83 lakh crores, it has become 33.48 lakh crores in 20, nearly 1.6% increase in bank notes in circulation. तो demonetization करके क्या पाया आपने? Non-performing assets, 18.2 lakh crores, non-performing assets. ये अगर write off कर रहे हो, तो किसान का भी कर दो. ये किसका आपने 18.2 lakh crores, पता नहीं इसमें जीरो भी कितने, इतनी गिनती मुझे तो नहीं आती. Another thing, India renouncing Indian citizenship. High net worth individuals, 12 lakh have left this country. How will the economy grow of this country? Doubling of farmers. Now, if these are the questions, how can we trust this government? महंगाई है, बेरोजगारी है, किसान आप देख रहे हैं उसके हाल क्या है. How can we support this government, सब आप बताइए. Now is the main, 2 minutes only. Last point, sir, which is the most important, that's why ये सब हुआ, is this shameful blunders in Manipur of the state government. And I demand that just today after this, the chief minister must resign. How can you allow this? Sir, how this is?
People dead, 179. People displaced, 60,000. Relief camps, 350. Still in camps, 40,000 people. Houses burned, 3,662. Religious places burned, 321. Companies by central, the companies of central force deployed, 161. And cases of rioting, murder, rape, 10,000, sir. 10,000 se zyada. Have we become so insensitive? This is the problem with this government. And I want to seek a clarification, which Gaurav Gogoi touched in a very small way, because I'm very confused. So I would like to ask this question to this government, that there is a PIL filed in the NIA court. This Mr. Hawkeep, I may be pronouncing his name wrongly, of the United Kuki Liberation Front said that he had written to the Home Minister Amit Shah Ji regarding a claim that UKLF, the United People's Front, had helped BJP candidates win in 2017 assembly as per arranged with some other chief minister. I don't want to name him. What senior is BJP. The, and a senior, senior BJP leader. Now, these are organizations which are grey. So is this government anti-national? Is my question. Yes. I'm asking a question. Yes. I'm not making an allegation. This is what is come in newspapers. I'm not commenting on anything that's gone wrong anywhere. I want to ask that Mizoram today are women. Doesn't matter who they are Indians first. Yes. Kisi ki to beti hai, kisi ki to bahu hai, kisi ki behen hai, kisi ki biwi hai. Will you allow this to happen and shame the women of this country? And this is what this government stands for. How can you ask your conscience, antaratma se ek bar pooch lijiye. How can you support a government like this? This is not about them versus us. This is about the dignity of the woman of this nation. Uski ijjat uchalo ko this government is going to keep quiet. Ji. How are you going to allow? I'll make one small solution to this government. What should this government really do? Har desh mein kisi ki bhi, Maharashtra mein bhi ho bhi ki thi. Rajasthan ki ho, kisi ki bhi ho, wo kisi ki bhi beti hai. Two wrongs don't make a right. And I would like to quote, just one small point, sir. Please. I would like to make a suggestion to this government. Okay, okay. I'm not only criticizing, I'm making a suggestion. I would like to quote the Mahatma in this. It says, I offer you, what should they do now, is what I'm referring to them. What should they do? I offer you peace. I offer you love. I offer you friendship. I see your beauty. I hear your need. I feel your feelings. My wisdom flows from the highest source. I salute that your source in you. Let's work together for unity and peace. That's what Manipur needs. Guns are not going to solve all our problems, sir. And again, I want to remind this government that 2024 is their only goal. I'd like to quote Julius Caesar, just since Mr. Professor Roy talked about it. It's only hubris if I fail. In the epic poem Paradise Lost by John Milton, the character of the Satan displays hubris when he attempts to rebel against God's rule in heaven, and when he eventually declares that it's better to reign in hell than serve in heaven. So I think this government needs to rethink. I stand here by India for the larger good of this nation and the dignity of every citizen who deserves it, and this government is failing the poor and the honest people of this country. Thank you. Very good. सभापति महोदय, कि आपने मुझे अविश्वास प्रस्ताव पर अपनी पार्टी की ओर से अपना मत प्रकट करने का यहाँ पर अवसर दिया. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी जी ने 2018 में ही कहा था कि विपक्ष जो है मेरे खिलाफ जो है 2023 में अविश्वास प्रस्ताव जो है लेकर आए, और आज वैसे ही हो रहा है. 2018 में विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव लाया था, और 2019 में 2014 से भी ज़्यादा जो है सांसद सदस्य एनडीए के यहाँ पर चुनकर आए, और 2014 में एनडीए की सांसदों की संख्या थी 336, और 2019 में वो पहुंची 353, और फिर से आज अविश्वास प्रस्ताव जो है यहाँ पर लेकर आई है विपक्ष. फिर से 2024 में जो है ये संख्या जो है 400 पार हो जाएगी. आज यहाँ पर चर्चा जो है अविश्वास की नहीं, यहाँ पर चर्चा जो है वह अविश्वास के खिलाफ जनविश्वास की है, क्योंकि जनविश्वास जो है
वो एनडीए के साथ है, मोदी जी के साथ है। आपके खिलाफ तो दो बार लोगों ने ही अविश्वास प्रस्ताव जो है 2014 में और 2019 में पहले ही पारित कर चुकी है, और अभी 2024 में जो है जनता जो है हैट्रिक करने जा रही है। महोदय, इन्होंने अपना नाम जो है यूपीए का बदलकर इंडिया अलायंस कर दिया है। इन्हें लगता है कि इंडिया नाम रखने से जो है भारत के लोग इनके साथ हो जाएंगे, लेकिन मुझे यहाँ पर कहना है कि इन्होंने नाम जो बदला है यूपीए, क्योंकि यूपीए की नाम की इनको शर्म आती है, क्योंकि यूपीए जो है यूपीए का नाम सुनते ही लोगों के दिमाग में जो है स्कैम, घोटाले, भ्रष्टाचार याद आते हैं लोगों को। टू जी घोटाला हो, अगस्ता स्कैम हो, आतंकी हमले हो, रिमोट कंट्रोल वाली सरकार हो, इसलिए 2014 में लोगों ने कांग्रेस का हाथ छोड़कर जो है मोदी जी को जो है इस देश की कमान सौंपी। आज यहां पर ये कहते हैं कि नफरत की बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूं, मुझे लगता है कि एक आदमी के विरोध में ये सभी लोग जो है इकट्ठा आ रहे, जिसका कोई नेता नहीं है, जिसकी कोई नीयत नहीं है और जिसकी कोई नीति नहीं है, ऐसा अलायंस जो है यहाँ पर खड़ा हुआ है। 2004 से लेकर 2014 तक यूपीए 1 और यूपीए 2 ने देश पर राज किया, लेकिन देश को क्या मिला? सिर्फ घोटाले और भ्रष्टाचार। आतंकी हमले इतने हुए कि एक भी इस देश का बड़ा शहर जो है इस आतंकी हमलों से बचा नहीं, आ रहा उस पर भी। आज ये इंडिया अलायंस नाम इंडिया देखकर समझते हैं कि लोगों को जो है डेमोक्रेसी के नाम पे यहाँ पर बहलाया जा सकता है। आज इस इंडिया अलायंस में हर एक नेता जो है पीएम इन वेटिंग है, हर एक नेता को लगता है कि मैं पीएम बन जाऊं, क्योंकि इस टीम के पास कोई कैप्टन नहीं है, कोई कैप्टन नहीं है, और इनको मैच लड़नी है और वर्ल्ड कप जीतना है। हमारे मराठी में एक कहावत है, ऐकली पाहिजे आपण, अडला हरी गाढवाचे पाय धरी, इसका मजबूरी इंसान को क्या क्या करने पर मजबूर कर देती है। लेकिन ये जो विपक्ष है, ये विपक्ष नहीं, ये अलायंस नहीं, ये विनाश का गठबंधन है। यहाँ पर सिर्फ एनडीए वर्सेस इंडिया की लड़ाई नहीं है, बल्कि स्कीम वर्सेस स्कैम की लड़ाई है। यहाँ पर गए अनेक यूपीए 1 और यूपीए 2 और उसी के साथ में गए 10 साल में एनडीए के अलायंस में हमने जो उपलब्धियाँ यहाँ पर हासिल की, और इनकी जो उपलब्धियाँ है वो मुझे, मेरे पास जो है ए से जेड तक जो है यहाँ तक इसकी सूची है। इनके समय ए से आदर्श स्कैम होता था, एनडीए के समय ए से आत्मनिर्भर भारत, बी से बोफर स्कैम, यहाँ पर बी से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सी से कॉमनवेल्थ गेम्स, यहाँ पर सी से क्लीन एयर प्रोग्राम, डी से डीएलएफ लैंड ग्रैब्स केस, यहाँ पर डी से डिजिटल इंडिया, ये ई से ईपीएफओ स्कैम, यहाँ पर ई से एनर्जी रिफॉर्म्स, एफ से फॉर्डर स्कैम, और यहाँ पर एफ से फेम स्कीम, जी से टू जी स्कैम, यहाँ पर गोकुल मिशन, और एच से हर्षद मेहता स्कैम, और यहाँ पर हाउसिंग फॉर ऑल। ऐसी बड़ी सूची है, ये जेड तक है सूची, अगर ये भूल गए रहेंगे आज बैठे नहीं यहाँ पर। आज यहाँ पर मणिपुर की बात हो रही है, मणिपुर में जो हो रहा है हम सबके लिए चिंता का विषय है, इसकी हम निंदा करते हैं,
और इस पर गंभीरता से विचार होना जरूरी है और कार्रवाई भी होनी जरूरी है। विपक्ष सिर्फ मणिपुर पर राजनीति करना चाहता है। 2014 तक नॉर्थ ईस्ट के 7 राज्यों में से 4 राज्य में कांग्रेस की सत्ता थी और 1 राज्य में जो है लेफ्ट की सरकार थी। आज तकरीबन सारा नॉर्थ ईस्ट जो है वो एनडीए के साथ है, क्योंकि कांग्रेस नॉर्थ ईस्ट के बारे में कभी गंभीर नहीं थी, इसलिए कांग्रेस को छोड़कर जो है एनडीए मोदी जी का हाथ जो है नॉर्थ ईस्ट ने थामा। आज वहाँ पर केंद्रीय मंत्री हो, प्रधानमंत्री हो, इस नॉर्थ ईस्ट में जो है 50 से ज़्यादा बार जो है वहाँ पर जा चुके हैं। यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा पीस एकॉर्ड हो 2019, बोडो पीस एकॉर्ड हो 2020, ब्रू रिहैबिलिटेशन अग्रीमेंट हो, आसाम मेघालय बाउंड्री अग्रीमेंट हो, ये सब बड़े कार्य जो है 2014 से 2023 के बीच में जो है सरकार ने किए। यहाँ पर डेवलपमेंट का अगर विषय ले तो 2014 से 2019 मात्र 5 सालों में यहाँ पर 2731 किलोमीटर की राष्ट्रीय राजमार्ग जो है यहाँ पर बनाए गए, और 2009 से 2014 10 सालों में मात्र 1000 किलोमीटर के मार्ग यहाँ पर बनाए। यहाँ पर 65 सालों में सिर्फ 9 एयरपोर्ट थे 7 राज्यों के लिए, इसकी संख्या बढ़कर जो है आज 16 हो गई है। 2014 से पहले यहाँ पे रेलवे बजट का आवंटन सिर्फ 2000 करोड़ था, लेकिन आज जो है इसका 10,200 करोड़ का रेलवे आवंटन जो है बजट जो है इसका है। ये आंतरिक सुरक्षा के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। यहाँ पर मुझे लगता है कि जिन्होंने इस देश पर 65 साल तक राज किया, यूपीए कार्य में 10 सालों में जितने आतंकी हमले यहाँ पर हुए, मुझे लगता है कि हर एक बड़ा शहर जो है यहाँ से यहाँ पर उसके ऊपर जो है आतंकी हमले हुए। 2006 में मुंबई ट्रेन बम विस्फोट हो, यहाँ पर गौरव गोगोई जी बोल रहे थे कि प्रधानमंत्री जी मौन है। मैं पूछना चाहता हूँ, गौरव जी को यहाँ पर नहीं है वो अभी, कि 2006 में मुंबई में ट्रेन विस्फोट हुआ तभी कौन मौन था? 2008 में जयपुर बम विस्फोट हुआ तभी कौन मौन था? यहाँ पर 2008 में बैंगलोर में सीरियल ब्लास्ट हुए तभी कौन मौन था? यहाँ पर 2008 में मालेगांव बम विस्फोट हुआ तभी कौन मौन था? यहाँ पर मुंबई में जो फाइनेंशियल कैपिटल है वहाँ पर 26/11 हुआ तभी कौन मौन था? और 2010 में पुणे में जर्मन बेकरी हुई तभी कौन मौन था? और 2013 में हैदराबाद में बॉम्ब ब्लास्ट हुए तभी कौन मौन था? ये जवाब भी जो है मुझे लगता है तभी कौन मौन था? सिर्फ रिटेलिएशन के नाम पर जो है हमेशा चिट्ठी लिखकर जो है अपनी नाराजगी प्रकट करते थे, लेकिन जब ये पुलवामा हुआ तभी बालाकोट में एयर स्ट्राइक करके जो है मोदी जी ने उत्तर दिया, जब ही उरी हुआ तभी सर्जिकल स्ट्राइक करके जो है मोदी जी ने यहाँ पर दुश्मनों को उत्तर दिया, क्योंकि उन्हें पता है कि अभी चिट्ठी और मैसेज के दिन खत्म हो गए, अभी कुछ करेंगे तो सीधे मिसाइल आएगी। आज यहाँ पर मनीष तिवारी जी नहीं है, मनीष तिवारी जी ने अपने एक बुक में लिखा था 26/11 के बारे में, फॉर अ स्टेट दैट हैज नो कंपंक्शंस इन ब्रूटली स्लॉटरिंग हंड्रेड्स ऑफ इनोसेंट पीपल, रिस्ट्रेंट इज नॉट अ साइन ऑफ स्ट्रेंथ, इट इज परसीव्ड एज अ सिंबल ऑफ वीकनेस, देयर कम्स अ टाइम व्हेन एक्शन मस्ट स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, 26/11 वॉज वन सच टाइम व्हेन इट जस्ट शुड हैव बीन डन। ये खुद ही कह रहे हैं कि हमने कुछ किया नहीं, तो आज इनको जो है मोदी जी को ये सवाल पूछ रहे हैं कि मोदी जी जो है मौन है यहाँ पर। मुझे लगता है कि आज देश जो है मोदी जी के हाथों में बहुत सुरक्षित है, इसलिए पूरे विश्व में ये संदेश गया है कि मोदी सरकार आतंकियों के सामने जो है झुकने वाली नहीं है। यहाँ पर गए 9 सालों में क्या क्या डेवलपमेंट हुआ इसके बारे में थोड़ा बहुत कुछ मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा। गए 9 सालों में जो है नेशनल हाईवेज 54,000 किलोमीटर के नेशनल हाईवेज जो है बनाए गए।
एयरपोर्ट्स की संख्या जो है 74 से बढ़कर जो है 148 हुए, रेलवे जो है 1218 रेलवे स्टेशन के अपग्रेडेशन हुए, वंदे भारत जो है ट्रेन यहाँ पर शुरू हुई, स्मार्ट सिटीज़ बनाए गए, स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत जो है महिला सम्मान को देखते हुए हर घर जो है शौचालय बनाने का काम यहाँ पर किया, और स्वतंत्र के बाद आज तक लोगों को नल से जल नहीं मिल रहा था, लेकिन आज जो यहाँ पर जो है लोगों को हर घर जो है नल से जल देने का काम जो है यहाँ पर सरकार कर रही है। आयुष्मान भारत हो और कोविड में जो है 2 बिलियन वैक्सीनेशन जो है इस देश में कराए गए, और मैत्री के अंतर्गत जो है बाकी देशों में भी जो है 29 करोड़ वैक्सीन जो है मोदी जी ने भेजे यहाँ पर। आज हमारी इकोनॉमी जो है 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी है, और डिजिटल ट्रांजेक्शन्स में जो है 40% हमारा हिस्सा है। स्टार्टअप में 108 नए यूनिकॉर्न्स यहाँ पर बने हैं, FDI में भी नंबर आगे है। तो ये जो है ये उपलब्धियाँ जो है गए 9 वर्षों की है। मैं कुछ अभी महाराष्ट्र से आता हूँ, मुंबई से आता हूँ, कुछ महाराष्ट्र की बात यहाँ पर करूँगा कि किस प्रकार से जो है महाराष्ट्र में गए 2.5 साल में जब ये सरकार थी तो किस प्रकार से काम जो है यहाँ पर हो रहे थे, किस प्रकार से जो है वो केंद्र के सभी प्रोजेक्ट जो है यहाँ पर रोकने का काम जो है यहाँ पर गए 2.5 साल में जो है ये सरकार कर रही थी। बुलेट ट्रेन हो, मेट्रो हो, इनके खुद के सरकार में मुंबई नागपुर जैसा महामार्ग हो उसको भी रोकने का शुरुआत के कालों में जो है इन्होंने कोशिश की। कारशेड जो है, कारशेड जो है यहाँ पर मुंबई में कारशेड एनवायरनमेंट के नाम पर जो है कारशेड बनने इन्होंने दिया नहीं, और आज वो कारशेड जो है आरए में नहीं बनने के कारण 10,000 करोड़ जो है ज़्यादा लागत जो है आज मेट्रो में लगने वाली है। ये किसके किसके जेब से पैसे जाने वाले हैं, किसके जेब से पैसे जाने वाले हैं, जो टैक्स भरते हैं उनके जेब से पैसे जाने वाले हैं। ऐसा काम जो है यहाँ पर, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर जो इनको ज़रूरत नहीं थी इंफ्रास्ट्रक्चर की, सब इंफ्रास्ट्रक्चर के कामों पर जो है रोक लगाने का काम इन्होंने किया, क्योंकि घर के बाहर ये निकलते नहीं थे, इनको इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत ही नहीं थी। एक गए 2.5 सालों में जो है एक अलग रिकॉर्ड जो है इस महाराष्ट्र में प्रस्थापित हुआ। निशिकांत जी, मुख्यमंत्री जी, 2.5 साल में, 2.5 साल में, 2.5 साल में जो है 2.5 साल में एक नया रिकॉर्ड यहाँ पे बनाया कि 2.5 साल में सिर्फ 2.5 दिन मंत्रालय जाने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है हमारे मुख्यमंत्री जी ने बनाया था। ऐसा काम जो है यहाँ पर गए 2.5 साल में शुरू था। आज कुछ लोग जो है यहाँ पर, मैंने सुना परसों भी, कह रहे थे कि गद्दार लोग के बीच में जो है यहाँ पर अमित शाह जी बैठे हैं। मुझे पूछना है इनको कि 2019 में जब भी आप इलेक्शन लड़े तभी आप किसकी फोटो लगाकर जो है इलेक्शन लड़े, और किसके अलायंस में जो है आप लोगों के सामने वहां पर गए, और लोगों ने 2019 में जो है मैंडेट जो है शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी को जो है मैंडेट वहां पर दिया था। लेकिन चुनाव के बाद ऐसी परिस्थिति बन गई कि इनको लगने लगा कि अभी मैं मुख्यमंत्री बन जाऊं, और बाला साहब के विचार क्या होते हैं, हिंदुत्व के विचार क्या होते हैं, उसको कौन पूछता है। तो आज जो है गठबंधन की सरकार जो है MVA वहां पर प्रस्थापित की, हिंदुत्व के विचार जो है उसको बेचने का काम, बाला साहब के विचारों से दूर जाने का काम जो है इन्होंने किया। यहां पर चुनाव के दरमियान एक यहां पर मुझे बाला साहब जी का जो कहते थे वो मैं यहां पर कहना चाहूंगा। मैं शिवसेना की कभी कांग्रेस नहीं होने दूंगा, अगर ऐसा हुआ तो मैं मेरी दुकान जो है यहाँ पर बंद कर दूंगा। यहाँ पर